जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इंतहाई, अल्लाह अकबर। हेडलाइट जला लो भाई, नज़र ही नहीं आ रहा कुछ अंधेरे में। कचरा वगैरह और यहीं पे जल भी रहा है, बर्न जैसा धुआं उठ रहा है। सब कचरा यहीं पे जलाया जा रहा है। वो भी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं आपको। यहाँ से आप देख रहे हैं ये है फ्लाई ओवर याकाबाद का, करीमाबाद होती जा रही है। ये ऊपर के मनाजिर, ये रंगसार सुंदर पत्ते वगैरह मटीरियल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ फ़हीम सिद्दीकी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो हम मौजूद हैं इस वक्त फेडरल बी एरिया के इलाके करीमाबाद के अंडरपास पे, और यहाँ से रास्ता जा रहा है ज़ियाउद्दीन अस्पताल की तरफ, और सामने है मुहतसिब हिस्न का रीजनल ऑफिस, और ये वो ट्रैक है जो हुसैनाबाद से ज़ियाउद्दीन अस्पताल की तरफ जा रहा है। तो आइए देखते हैं क्या सीन है यहाँ पर। अंदर से भी विज़िट कराते हैं आपको और दिखाते हैं ताज़ा तरीन तफसीलात। ये है काम की सूरत हाल यहाँ पर इस वक्त। ये फ्लाई ओवर, सराउंडिंग में क्या हो रहा है वो भी आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। तवाज़ुन रास्ता है, मेन रोड है, लेकिन अच्छी हालत में नहीं दिख रहा है। ट्रैफिक का आने जाना है सब इसी एक रोड से है। यहीं से जाना है। देखते रहें, जानते रहें कराची का इलाका फेडरल एरिया, और यहाँ की शहर के वक्त थोड़ा सा मैं पीछे वाली रोड से चलता हूँ तो आपको दिखाते हैं। बिल्कुल मेन अंडरपास के ऊपर का रास्ता है ना, वहाँ से चलें ताकि आपको अंदाज़ा हो सके यहाँ पर होने वाले कामों का। पेट्रोल पंप पूमा का, ये देखिए बिल्कुल हम ऊपर हैं। ये है अंडरपास। बिल्कुल ऊपर इस वक्त हम मौजूद हैं। ये एक ट्रैक है जो बना हुआ है, और ये भी रास्ता इस हालत में है जहाँ सड़क बन जाएगी इंशाअल्लाह कुछ ही अरसे में। फिर लोग तो आसानी आ जा सकते हैं। अस्पताल कुछ वक्त के लिए बंद कर दिया गया है।
तामीराती कामों की वजह से। देख रहे हैं ना, लेकिन काम रफ्तार जो है ना बहुत सुस्त है। इसको तेज़ से तेज़तर होना चाहिए ताकि जल्द से जल्द रास्ते मुकम्मल हों और लोगों को आसानियाँ मैसर हैं। ये रास्ता आ रहा है ज़ियाउद्दीन अस्पताल की तरफ से, तो हम यहाँ से चलेंगे अंदर। और यहाँ क्या हो रहा है भाई, ये देखें आप, बच्चे पतंगबाजी कर रहे हैं। अंदर के सीन दिखाएंगे हम आपको, अंडरपास का अंदर का हाल अहवाल क्या है। ऊंची ऊंची दीवारें आपको नज़र आ रही हैं। अच्छा, एक वक्त में यहाँ से 2 गाड़ियाँ गुज़र जाएंगी, इसका अंदाज़ा है। रंग भी हो रहा है इस वक्त यहाँ पर। ये रंग करने वाले मजदूर दोपहर का खाना खाने जा रहे हैं। ये देखें आप, क्या खूबसूरत मंजर है। अच्छा, शुरू में तो चौड़ाई मुझे ज़्यादा लग रही थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये चौड़ाई थोड़ी सी नैरो होती जा रही है। ये ऊपर के मनाजिर, ये रंगसाज, उनके कपड़े वगैरह मटीरियल काम कर रहे हैं। आगे रास्ता बंद हो गया है, कल खुला हुआ था, इसलिए हमने चाहा कि उसकी अपडेट दें, लेकिन अब रास्ता बंद हो गया है। लेबर अपनी कामों में मसरूफ़ है, इसलिए आगे मज़ीद जाना मुमकिन नहीं है। वापस चलते हैं बाहर की तरफ। और ये रास्ता, अच्छा ये जो ट्रैक है ना, ये ज़ियाउद्दीन अस्पताल से हुसैनाबाद जाने वाला ट्रैक है, ठीक है। तो इस हिसाब से हम इस वक्त रॉन्ग चल रहे हैं। और जो ट्रैक हुसैनाबाद से ज़ियाउद्दीन की तरफ आना है वो अभी बन रहा है, इसके काम अभी काफ़ी बाकी हैं। मुस्तकिल डेट तो चल रही है। पिछले साल सितंबर या अक्टूबर की भी डेट आई थी, फिर दिसंबर की भी शायद डेट आई, और अब जनवरी ख़त्म हो गया है, फरवरी भी शुरू हो चुका है। तो अब देखिए क्या होता है, सिंध गवर्नमेंट इस सिलसिले में क्या इक़दाम करती है और किस वक्त तक ये मुकम्मल हो पाता है। ये एक सूरत हाल। यहाँ पे देखिए कचरा वगैरह और यहीं पे जल भी रहा है, बर्न धुआं उठ रहा है, सब कचरा यहीं पे जलाया जा रहा है। वो भी दिखाने की कोशिश करता हूँ मैं आपको। पूरी स्मेल फैली हुई इलाके में। ये मूसा कॉलोनी का इलाका, यहाँ देखिए ये प्लास्टिक की थैलियाँ यहीं पे जलाया जा रहा है, यहाँ ही इनसे कचरा जल रहा है। इस कदर नुकसानदेह है ये फ्यूम्स इंसानी सेहत के लिए, लेकिन यहीं पे जलाया जा रहा है, ये इलाके में सब फैल रहा है। ये मूसा कॉलोनी की ऊंची ऊंची इमारतें 80-80, 40-40, 100-100 गज पे घर बने हुए हैं। और ये है वो ट्रैक जो हुसैनाबाद से आ रहा है ज़ियाउद्दीन अस्पताल की तरफ। यहाँ पे कितना काम बाकी है वो भी मैं आपको साथ साथ बताता हूँ, सब कुछ देखने। अच्छा, ये जो ख़ास बात है ना, यहाँ पोल लगे हैं, लाइटें लगी हैं, ये देखिए। और ये यहाँ पे काम चल रहा है इस वक्त, सरिये वगैरह बांधे जा रहे हैं, दीवार अभी बनना बाकी है। दूसरे वाली साइड की तो दीवार बन चुकी है, इस वाली साइड की भी दीवार बन रही है। जैसे ये बनी हुई है ना, इसी तरीके से ये दीवार भी बनेगी।
करीमाबाद अंडरपास जो गुज़िश्ता कुछ सालों से बनाया जा रहा है और कई अरब रुपए का ये मंसूबा है, लेकिन ताहाल अभी तक कोई इसकी डेट नहीं बताई जा सकती कि ये कब तक मुकम्मल होगा। आगे ये ट्रैक्टर ट्रॉली खड़ी हुई है जहाँ पे सामान लोड हो रहा है इस पे। ये देखिए सप्लेवर है और यहाँ से हम कहाँ से गुजर रहे हैं, किन रास्तों से गुजर रहे हैं वो आपको दिखाने के लिए वो आप देख लीजिए। ये देख लीजिए आप, ये है सरिये, इसके सरियों के साइज देख लीजिए, दीवार की चौड़ाई देख लीजिए आप। ये सेटिंग वगैरह लकड़ियाँ पड़ी हुई हैं, सरियों की मोटाई आपको नज़र आ रही है स्क्रीन पे। अब यहाँ से आप दीवार की मोटाई देख सकते हैं, देख लेना कम से कम 2 फीट से ज़्यादा मोटी दीवार है ये, और कितनी गहराई में बन रहा है ये। इस अंडरपास की जो अहम बात है ना वो ये है कि ये काफ़ी गहराई में अंडरपास बन रहा है। आपको घर बैठे वीडियोस दिखाने के लिए हम किन किन रास्तों से सफ़र करते हैं इसका अंदाज़ा आप लगा सकते हैं इस मंज़र से। ये देखें कैसे रास्ते हैं जहाँ से हम गुज़र रहे हैं इस वक्त, सिर्फ इसलिए कि आपको लम्हा ब लम्हा, डे बाय डे की ताज़ा तरीन अपडेट दे सकें। दीवार देखें कितनी ऊँची है, अच्छी खासी गहराई में वो है छत सामने। ये अंडरपास जो है ना कराची का सबसे गहरा तरीन अंडरपास है। इतना गहराई में कोई अंडरपास नहीं है। ये यहाँ पे देखें आप, गोल गोल पिलर, वो वाला ट्रैक दूसरा अब यहाँ से वाज़ेह नज़र आ रहा है आपको। इंतहाई ख़तरनाक रास्तों से सफ़र करते हुए हम गुज़र रहे हैं और आपको करीमाबाद अंडरपास की सूरत हाल दिखा रहे हैं। यहाँ से आप देख रहे हैं ये है फ्लाई ओवर याकाबाद का, करीमाबाद का, इसके पीछे बिल्कुल यहाँ से देखें आप मनाज़िर दोनों साइड की देखिए आपको, ये भी ट्रैक भी नज़र आएगा और ये ट्रैक भी नज़र आएगा। देख रहे हैं आप दोनों ट्रैक, सिर्फ इसलिए कि आपको घर बैठे हम कराची में होने वाले काम दिखा सकें। इस मकसद के लिए हम इस किस्म की जगहों पर विज़िट कर रहे हैं और आपको अपडेट दे रहे हैं करीमाबाद अंडरपास की। पहली दफ़ा मैं ये अंदर से दिखा रहा हूँ आपको करीमाबाद अंडरपास सब मलबा है जिसको अभी उठाना है यहाँ से। ये अंडरपास के अंदर की सूरत हाल इस वक्त, और यहाँ से कोई नाला वगैरह गुजर रहा है जिसकी वजह से इस सीवरेज का पानी यहाँ मौजूद है। तो ये देख रहे हैं आप नाले की सूरत हाल, अंडरपास में भी नाला अंदर से गुजर रहा है और ये है आगे गुप अंधेरा। ओहो, लाइट के बगैर कैसा मंजर होगा यहाँ पर वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। इंतहाई, अल्लाह अकबर, हेडलाइट जला लो भाई, नज़र ही नहीं आ रहा कुछ अंधेरे में। ये मज़दूर भी आ रहा था सामने से, पता ही नहीं चला। अच्छा यहाँ मज़दूर काम कर रहे हैं, पता ही नहीं चल रहा भाई, अंधेरा इस कदर है। तो ये है करीमाबाद अंडरपास की एक इंतहाई अहम ताज़ा तरीन अपडेट। क्या सूरत हाल है यहाँ पर वो हम आपसे शेयर कर रहे हैं। कितना चौड़ा है अंडरपास, इससे आप अंदाज़ा, यहाँ पे थोड़ी रोशनी हो गई, देख लीजिए आप कितना चौड़ा है ये। उम्मीद यही है कि 2 गाड़ियाँ यहाँ से गुजर जाएंगी।
ये सब तामीराती सामान दोनों तरफ पड़ा हुआ है। और अब हम, अच्छा ये देखिए, ये जो यहाँ मज़दूर रहते हैं ना, वो इस तरीके से खाना वाना पकाते हैं। ये खाना पक रहा है, खाने की तैयारी है, किचन है इनका, मज़दूरों का। और ये है सोने के कमरे इनके, यहाँ पे ये सोते हैं। जदीद तरीन तर्ज के कमरे यहाँ पे बने हुए हैं, किचन जदीद तरीन किस्म का। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, काफ़ी लंबी हो गई है वीडियो ये। और हम यहाँ से बाहर जब निकलेंगे ना, तो हम पहुँचेंगे हुसैनाबाद। ये चौकीदार यहाँ बैठा हुआ है। हुसैनाबाद के एरिया में अब हम यहाँ से पहुँचेंगे। सीधे हाथ पे उस्मान मेमोरियल हॉस्पिटल है। और ये देख लीजिए भाई, देखा आपने? तो ये है सूरत हाल करीमाबाद अंडरपास। और यहाँ गाड़ियाँ पार्क होनी शुरू हो गई हैं। वाह ज़बरदस्त, ये सब गाड़ियाँ यहाँ पार्क हुई हुई हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो अपडेट में। मुझे इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम। फ़ी अमानिल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद।